सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं एक दूसरा न्यू वीडियो में आप लोगों का स्वागत करता हूँ। ये देखिए, मैंने ये ओप्पो इनको M32 ये मैंने लिया था, जो करीब 1 साल हो गया है और मैंने वारंटी क्लेम किया फर्स्ट टाइम। वो लोग ये देखिए वाइड वो लोग मेरा हेडफोन चेंज करके नहीं दिए। फर्स्ट टाइम ये देखिए वाइड दिखा रहा है और सेकेंड टाइम मैंने फिर एक बार दिया था, ये देखिए इन वारंटी दिखा रहा है और मैं मुझको एक न्यू हेडसेट दे दिया है। ये देखिए फुल न्यू है। ये देखिए परचेस डेट भी है यहाँ पर, जुलाई 2023, ग्रीन कलर। जुलाई से बाद मैंने किया था, वो जनवरी को 2024 को किया था, जनवरी का। और ये रहा हेडफोन, इसके नेक बैंड है ये, और इसके अंदर आप लोगों को दिखाते हैं वारंटी कार्ड भी है, सब कुछ है। ये देखिए ये है हमारा चार्जिंग पोर्ट, USB और माइक्रो, ये टाइप सी, माइक्रो टाइप सी है। ये माइक्रो USB नहीं दिया, पुराना हो चुका है। और ये रहा थोड़ा लंबा सा मैनुअल, ये वारंटी के लिए है। ये ओप्पो इनको M32 लिखा हुआ है, 1 साल का वारंटी था। और यहाँ पर कुछ ईयर कैप्स दिया हुआ है, ये देखिए 4 और 2 लगा हुआ है। ये फुल न्यू था। जो सील पैक है वो सील था प्लास्टिक का, जो मैंने हटा दिया था देखने के लिए ठीक ठाक आया है कि नहीं। और इसको दिखाते हैं आपको। बहुत ही अब तक ये फर्स्ट टाइम वो तो एक ईयरफोन चल ही नहीं रहा था, और मैंने फर्स्ट टाइम वो लोग बोल रहे थे कि ये स्क्रैचेस है, स्क्रैचेस ये लोग हम लोग नहीं लेते। और फिर मैंने जुगाड़ लगाया कि फेविक्विक से उसको ठीक किया और फिर उसको रिप्लेसमेंट के लिए भेज दिया था। ये देखिए चार्जिंग पोर्ट है टाइप सी। यहाँ पर बटन है वॉल्यूम अप डाउन का, वॉल्यूम अप का, वॉल्यूम डाउन का। ये स्टार्ट स्टॉप के लिए है, प्ले पॉज। और यहाँ पर ये मैग्नेटिक है, इसको लगाने से आपका ब्लूटूथ ऑफ हो जाएगा और इसको बाहर निकालने से ब्लूटूथ स्टार्ट हो जाएगा। ये देखिए इसका लाइट ब्लिंक कर रहा है। और ये रबर टाइप है थोड़ा सा। तो चलिए इन चीज़ को साइड करते हैं और आप लोगों को इसका थोड़ा सा ट्राई करते हैं आप लोगों को साउंड दिखाने का। तो देखिए, तो गाइस आप लोगों को मैंने एक शॉर्ट वीडियो भी इसके लिए बनाया था, वो भी आप लोग देख सकते हैं। ये देखिए मैंने कनेक्शन कर दिया है और आप लोगों को एक सॉन्ग प्ले करके दिखाते हैं। दोनों ही ईयरफोन चल रहा है अच्छे से।
तो गाइस आप लोगों को कैसा साउंड लगा? मैं तो ये इसका फ़ोन का माइक से रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, तो आप लोगों को साउंड का डिस्टर्ब भी आ सकता है, लेकिन मैंने यूज़ करके देखा है जो इसका साउंड है ना, बहुत ही बेस एक्स्ट्रा बेस है, बट साउंड अच्छे से ही है। जो आप लोग जब फिल्म देखेंगे और सिनेमा देखेंगे तो ये मैं बोलूँगा कि रिकमेंड करूँगा कि अच्छा ही है। तो आप लोग इससे देख सकते हैं, गाना भी सुन सकते हैं, और कुछ भी नहीं। मैं तो अभी स्टार्ट करा हूँ ये यूट्यूब चैनल, तो मैं इससे ज़्यादा क्या दिखाऊँ मेरा, और मैं जितना जानता हूँ आप लोगों को उतना ही दिखाया है। तो और कुछ ज़्यादा मैं जानता नहीं इसके बारे में। तो थैंक यू गाइस, सपोर्ट मी, सब्सक्राइब माय चैनल, थैंक यू।